Sim. Kiga do Via, vai. Kiga do Chico. Vem para o Chico. Discussed till now. Remember what is the format of a trading account and a P&L account? Okay, particular amount, amount, particular amount, amount. Why there are two columns of amounts? Inner and outer. Inner and outer for subtotals, right? For subtotals. Why do we make trading? Why do we make P&L? Calculate profits. Okay, from trading, which type of profit do we get? Gross profit or gross loss, which is the important profit of business. Basic activities are your profit, but then a whole profit. And less important activities are your profit, a final profit. Not less important, actually final profit. P&L के अंदर trading आ जाता है. Trading is a part of from trading you get the important profit or gross loss, and from P&L you get the final profit. That is called what? Net profit or net loss. Why do we make balance sheet? Why do we prepare balance sheet? Know the values of assets and liability. What is the difference between To know the values of assets and liabilities, value of the business as on that day, as on your end. Okay, what is the difference between an expense and an asset? Asset will give you benefit for more than a year. Expense is usi saal mein khatam. Okay, life of 1 year or less. Story over. So that is how you bifurcate between an expense and an assets. Acha. In your balance sheet, is there any particular order we follow for assets and liabilities? Yes. What is that order called? Marshalling. That our order is called marshalling. Okay. Practically, हमें करने की ज़रूरत नहीं है. Theory के लिए याद रखना है. What certain items you write and keep in advance? You remember opening stock, purchase less return, sales less return, and capital less drawings. इनका position खाली top पे चाहिए. बाकी सब कोई भी order में लिखो चलेगा. अच्छा. What is opening stock and what is closing stock? You remember? What is opening stock and what is closing stock? Stock at the start of the year. Stock at the beginning of the year, which is actually closing of last year. The first expense of this year. Last year ka asset tha, lekin ye saal ka pehla expense hai kyunki use ho gaya. Jo asset use ho jata hai, wo expense ban jata hai. Aur jo bach jata hai, wo asset form mein reh jata hai. Simple as that. Jo asset use ho jata hai, wapar lete ho, use kar lete ho current year mein, that is your expense. उसका लाइफ खत्म, बेनिफिट्स ओवर. जिसका बेनिफिट बचा है, लाइफ बची है, यूज करना बाकी है, दैट पार्ट स्टिल गोज हियर एसेट. एज सिंपल एज दैट. सो लास्ट ईयर का एसेट क्लोजिंग स्टॉक बिकम्स दिस ईयर का फर्स्ट एक्सपेंस इन द फॉर्म ऑफ ओपनिंग स्टॉक. एंड व्हाट इज करंट ईयर का क्लोजिंग स्टॉक? इज इट करंट ईयर एक्सपेंस? नो, इट इज नेक्स्ट ईयर एक्सपेंस. सो इट विल बी ट्रीटेड एज एन एसेट. यू रिड्यूस इट फ्रॉम योर एक्सपेंस एंड यू पुट इट अंडर एसेट. Up till now, we have done just one adjustment of closing stock. Journal entry क्या आएगा opening और closing? Closing stock का closing stock to trading, opening का trading to opening stock. इधर two इधर by, same way. Is it clear? अभी one adjustment we have done regarding closing stock, trading, credit and assets. Okay, let's proceed to other adjustments now. All adjustments are what? All adjustments are nothing but unrecorded transactions. All adjustments are nothing but अनरिकॉर्डेड ट्रांजेक्शन, जिसको हमें बुक में एंटर करने का है फाइनल अकाउंट स्टेज पे. सो एवरी एंट्री वी फॉलो विच सिस्टम? डबल एंट्री सिस्टम. सो एवरी एंट्री हैज गॉट हाउ मेनी इफेक्ट्स? टू इफेक्ट्स. सो एवरी एडजस्टमेंट ऑल्सो विल हैव हाउ मेनी इफेक्ट्स? टू इफेक्ट्स. डेबिट इफेक्ट एंड क्रेडिट इफेक्ट. क्लोजिंग स्टॉक के भी दो थे, ये डेबिट इफेक्ट था एसेट वाला, ये क्रेडिट इफेक्ट था ट्रेडिंग वाला. ओके, एवरी एडजस्टमेंट विल हैव टू इफेक्ट्स, डेबिट एंड क्रेडिट. Second adjustment. First one was closing stock. Second adjustment, depreciation. Adjustment number two is depreciation. You have done this already. What is the journal entry for charging depreciation? Depreciation to asset. Let us say it is on machine. So I think the entry is depreciation to machinery. ये हम record कर चुके हैं already. Chapter बनाते हो, chapter करते हो. Depreciation का chapter जब भी किया था, तभी depreciation record कर दिया था. उसमें आ गया था तो सीधा बाय पीएनएल लिखा और पीएनएल में ट्रांसफर किया था वहां से. बट कभी कभार ये डेप्रिसिएशन सपोज रिकॉर्ड नहीं हुआ, बुक्स में रिकॉर्ड नहीं हुआ, ये एंट्री पास नहीं हुई, तो दिस विल अपियर एज एन एडजस्टमेंट. दिस विल अपियर एज एन एडजस्टमेंट.
There's no hard and fast rule of adjustment. Any unrecorded transaction can occur as an adjustment. Simple as that. तो इसके दो इफेक्ट दे रहे हैं. इसको फाइनल अकाउंट में वीआईपी एंट्री देने का. How will you enter it in the final account? What should be the tool? Depreciation is what? Expense. तो कहाँ जाना चाहिए? PNL account, debit side. The first effect of depreciation should be what? Profit and loss. Debit, right? Because depre to margin is the entry. इसको यहाँ पे enter करना. यहाँ पे कैसे एंटर करोगे? डेप्री एक्सपेंस है. व्हाट टाइप ऑफ एक्सपेंस? डायरेक्ट और इनडायरेक्ट? इनडायरेक्ट है तो कहाँ जाएगा? प्रॉफिट एंड लॉस डेबिट साइड. डायरेक्टली आई एम ट्रांसफरिंग इट बिकॉज अभी तक एंटर नहीं किया है. तो एक्सपेंस है, डेप्री तो यहाँ पे जाना चाहिए. अभी क्या हो रहा है? मशीनरी. दूसरा इफेक्ट, मशीनरी क्या हो रहा है? क्रेडिट हो रहा है तो बढ़ रहा है कि घट रहा है? घट रहा है. तो मशीनरी कहाँ दिखता है? एसेट में. एसेट में से क्या करते हैं? लेस करते हैं. माइनस फ्रॉम एसेट. ये प्लस माइनस के फॉर्म में विल हैव टू शो द एडजस्टमेंट. एक्चुअली क्लोजिंग स्टॉक भी हमने माइनस ही किया है परचेज पे से, खाली प्रेजेंटेशन के लिए क्रेडिट में दिखाया. क्लोजिंग स्टॉक जो था वो इनडायरेक्टली परचेज से माइनस ही हो रहा है बिकॉज नॉट करेंट ईयर एक्सपेंस, खाली प्रेजेंटेशन के लिए क्रेडिट में दिखाया. रिमेंबर, सो एडजस्टमेंट है वो प्लस माइनस फॉर्म में ही दिखने वाला. एंट्री दिखेगा जेपी में, जनरल प्रॉपर में एंट्री यही पास करोगे डेप्री टू मशीन. बट फाइनल अकाउंट्स में एंटर करना है डायरेक्टली उसको. लेजर का रूट नहीं ले रहे हो, ट्रायल बैलेंस का रूट नहीं ले रहे हो. तो फाइनल अकाउंट्स में कैसे एडजस्ट होगा? वाया प्लस और माइनस. तो डेप्रिसिएशन, व्हाट आर द टू इफेक्ट्स? नंबर वन, दैट्स योर एक्सपेंस. व्हाट टाइप ऑफ एक्सपेंस? इनडायरेक्ट. सो डायरेक्टली आई पुट इट अंडर पीएनएल डेबिट. देखो नॉर्मल रूट से भी पीएनएल डेबिट पे ही जा रहा था. नॉर्मल रूट में तुमने लेजर बनाया तो एंट्री करते हो ना, डेप्री में टू मशीन, मशीन में बाय डेप्री, फिर डेप्री को बंद करके कहाँ डालते हो? पीएनएल, बाय पीएनएल. तो पीएनएल में क्या आता है? टू डेप्री. तो मैं वही डायरेक्टली यहाँ पे एंटर कर रहा हूँ, टू डेप्री. स्टोरी ओवर. रिमेंबर. एंड सेकेंड इफेक्ट क्या है? मशीन में लिखते हो ना बाय डेप्री. एक लाख का मशीन है, 10,000 से डेप्रीशिएट किया तो बैलेंस कितना हुआ? 90. तो मशीन बढ़ा कि घटा? एक्चुअल वैल्यू ऑफ मशीन इज नॉट 1 lakh, इट इज 90. That's what I am doing in the final account. Machinery inner column 1 lakh, less depreciation 10,000, outer column 90,000. समझ में आया कुछ? मैंने वो ही किया है, खाली अकाउंट्स में नहीं दिखाया, ledger में नहीं दिखाया, डायरेक्टली फाइनल अकाउंट्स में उसको प्लेस दिया. सो पीएनएल अकाउंट डेबिट साइड एक्चुअल एक्सपेंस था, उसकी पोजिशन ले दी मैंने. और एसेट बढ़ा कि घटा? घटा. तो प्लस की माइनस? माइनस. माइनस फ्रॉम एसेट. सो डेप्रिसिएशन का दोनों इफेक्ट क्लियर. व्हाट यू विल डू? प्रॉफिट एंड लॉस डेबिट साइड द लिस्ट पे दिया हुआ है. ओके, एडजस्टमेंट नंबर टू, प्रॉफिट एंड लॉस डेबिट साइड एंड वन लेस फ्रॉम रिस्पेक्टिव एसेट. रिस्पेक्टिव एसेट जिसपे है उसपे. फर्नीचर है तो फर्नीचर में से लेस, प्लांट है तो प्लांट में से लेस, कंप्यूटर है तो कंप्यूटर में से लेस, गुडविल है तो गुडविल में से लेस. इंटेंजिबल एसेट्स भी हो जाते हैं, अमोर्टाइज करना पड़ता है उसको, डेप्रिशिएट करना पड़ता है. वो भी कैसे बता दो जब वहां पे पहुंचेंगे. ये वाला फंडा दिया बड़े आगे. थर्ड, अप्रिसिएशन ऑन द सेम लाइन. व्हाट इज अप्रिसिएशन? इंक्रीज इन द वैल्यू ऑफ एन एसेट. व्हाट शुड बी द जर्नल एंट्री फॉर अप्रिसिएशन? एसेट टू अप्रिसिएशन, लेट अस से लैंड. जनरली लैंड अप्रिशिएट्स, सो लैंड टू अप्रिसिएशन, राइट? दैट्स माई एंट्री. अब ये सपोज मैंने बुक्स में पहले रिकॉर्ड कर दिया तो ये एडजस्टमेंट के फॉर्म में नहीं दिखेगा. तो लैंड में आ गया, लेजर में टू अप्रिसिएशन में आ गया बाय लैंड, अप्रिसिएशन ट्रांसफर्ड टू पीएनएल, पीएनएल में बाय अप्रिसिएशन, और लैंड का बैलेंस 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 रिकॉर्ड हो गया. तो नॉर्मल सर्कमस्टेंस, नो इश्यू. एडजस्टमेंट में आया, किस में आया? एडजस्टमेंट में आया. तो हाउ मेनी इफेक्ट्स? नाउ थिंक अबाउट. पहला इसको पकड़ो, व्हाट इज अप्रिसिएशन? इनकम डायरेक्ट और इनडायरेक्ट. एक ही डायरेक्ट इनकम होती है यहाँ पे सेल, बाकी सब इनडायरेक्ट. तो वेयर शुड आई पुट अप्रिसिएशन? प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट, क्रेडिट साइड और डेबिट साइड. एक ही जगह है इनडायरेक्ट इनकम का, इधर तो सेल्स जाता है, बाकी सब इनकम्स पीएनएल. एंड अप्रिसिएशन इज वन ऑफ द इनकम्स, राइट? डेप्री इज एन एक्सपेंस, अप्रिसिएशन इज एन इनकम. सो बाय अप्रिसिएशन वन इफेक्ट. रिकॉर्ड करते तो भी इधर ही पहुंचने वाला था घूम फिर के. कैन यू इमेजिन अप्रिसिएशन अकाउंट? लेजर में रिकॉर्ड करता तो ये अप्रिसिएशन अकाउंट में दिखता बाय लैंड करेस्पॉन्डिंग एंट्री, और ये होता टू पीएनएल. तो यहीं पे आने वाला था, डायरेक्ट एंट्री दिया. समझ में आया?
और लैंड क्या हो रहा है, लैंड इज एसेट, एसेट हैज गॉट डेबिट बैलेंस, और डेबिट कर रहे हो मतलब बढ़ेगा, तो लैंड में क्या हो जाएगा, एसेट में क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा. ऑपोजिट ऑफ डेब्री, सिंपल. डेप्रिसिएशन इज व्हाट, लेस फ्रॉम एसेट्स एंड पीएल एंड डेबिट. अप्रिसिएशन क्या है, एड टू एसेट, इंक्रीज हो गई वैल्यू, एंड पीएलएल क्रेडिट. बोथ द एडजस्टमेंट्स क्लियर? ऑल ऑफ यू गॉट इट? सर, अगर ऑलरेडी बुक्स में रिकॉर्ड हो गया है तो भी एंट्री सेम ही आएगा ना? एंट्री तो वही आएगा, एंट्री तो सेम ही है. तो एडजस्टमेंट और उसमें फर्क क्या? कुछ नहीं, एडजस्टमेंट्स आर अनरिकॉर्डेड एंट्रीज, एक्चुअल जर्नल एंट्रीज तो सेम ही रहेगा. समटाइम्स सम एंट्रीज में डिफर, एडजस्ट करने वाला वो भी आएगा, प्रीपेड एक्सपेंस एंड इनकम रिसीव. जनरली सेम ही रहता है, 80-90% ऑफ द एडजस्टमेंट एंड एक्चुअल एंट्रीज आर सेम, फ्यू एडजस्टमेंट्स डिफर, दैट विल कम टू नो, आई डिस्कस माय ओपनिंग. ओके, तो इसका तो नॉर्मल एंट्री और एडजस्टमेंट एंट्री दोनों सेम, डेप्री टू एसेट, अब लैंड टू अप्रिसिएशन, एड किया और लेस किया, पीएल एंड डेबिट एंड क्रेडिट. समझा जाता है? अब आते हैं फोर मोस्ट इंपॉर्टेंट एडजस्टमेंट, ये बहुत इंपॉर्टेंट है. ओके, फोर मोस्ट इंपॉर्टेंट एडजस्टमेंट कंसेप्ट वाइज जो हर एक प्रॉब्लम में दिखने वाले थे, दे आर आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस, प्रीपेड एक्सपेंस, इनकम रिसीवेबल एंड इनकम रिसीव्ड इन एडवांस. ओके, नाउ टेल मी विच सिस्टम वी फॉलो, कैश बेसिस और अक्रूअल बेसिस? अक्रूअल बेसिस, ये एक्सपेंस इनकम रिलेटेड एडजस्टमेंट है. ओके, अक्रूअल सिस्टम क्या बोलता है, अकाउंट्स का अक्रूअल सिस्टम क्या बोलता है? आर वी सपोज टू शो एक्सपेंस एंड इनकम ऑन पेड बेसिस और इनकर्ड बेसिस? इनकर्ड बेसिस, राइट. अभी फॉर एग्जाम्पल मेरा एम्प्लॉयज है जिसकी सैलरी है 12,000 अयर, आई एम पेइंग हिम 12,000 अयर, 1,000 रुपीज अ मंथ, और आई हैव एक्चुअली पेड हिम ओनली 10,000, आई हैव एक्चुअली पेड हिम ओनली 10,000. तो अभी तक मैंने क्या किया, अभी तक मैंने ये किया, सैलरी टू कैश 10,000 किया है. तो क्या मैं ये 10,000 फाइनल एक्सपेंस पकड़ के दिखा दूं? आउटस्टैंडिंग सैलरी दिखाना पड़ेगा बिकॉज अक्रूवल है. करंट ईयर का एक्सपेंस 10 नहीं है, एक्चुअली कितना है, 12 है, तो 2 होना चाहिए. और एंट्री करूं, सपोज मैं रिकॉर्ड करके जाता हूं, नॉर्मल रूट से जाता हूं, तो व्हाट इज द जर्नल एंट्री फॉर आउटस्टैंडिंग? सैलरी तो एक्सपेंस है, डेबिट हो गया, टाइम आ गया, बट पे नहीं किया ना, तो देना बाकी है. दिस वी हैव डन, रिमेंबर, टाइम बेसिस, एक्सपेंस का टाइम आ गया तो डेबिट होना ही चाहिए. पैसे नहीं गए इसलिए लायबिलिटी में दिखा रहा हूं, टू आउटस्टैंडिंग सैलरी, देना बाकी है इतना, 2,000. अभी यही चीज रिकॉर्ड होके आई होती नॉर्मल रूट से, तो ऑटोमेटिकली सैलरी कितनी हो जाती, 12 हो जाती. कैश कितने से कम होता, कैश कितने से कम होता, 10 से कम होता, और आउटस्टैंडिंग सैलरी 2,000 कहां दिखता, लायबिलिटी में दिखता कि एसेट में दिखता, कि एक्सपेंस में दिखता, कि इनकम में दिखता. इसको इमेजिन करो, आउटस्टैंडिंग सैलरी अकाउंट इज लाइक दिस, दिस इज आउटस्टैंडिंग सैलरी अकाउंट, इसमें सैलरी टू आउटस्टैंडिंग सैलरी है, तो आउटस्टैंडिंग सैलरी में बाय सैलरी, एंड दिस इज अ लायबिलिटी, सो टू बैलेंस सीडी एंड इट विल अपियर इन योर बैलेंस शीट, इट वोंट गेट ट्रांसफर टू एनी अदर अकाउंट. लायबिलिटीज एंड एसेट्स दे आर कैरीड फॉरवर्ड टू द नेक्स्ट ईयर, नेक्स्ट ईयर पे करने का अपने को, ये बैठ रहे दिमाग में. नॉर्मल रूट से आते, नॉर्मल रूट से आते तो समझ में आ रहा है क्या होता, सैलरी कितनी दिखती, 12 दिखती, और आउटस्टैंडिंग सैलरी कहां दिखती, लायबिलिटी में दिखती, बैठ रहा है दिमाग में. अभी यही चीज नॉर्मल रूट से मैंने सिर्फ इतना किया, अभी तक इतना किया है, दिस इज एन एडजस्टमेंट. आउटस्टैंडिंग सैलरी अपियर्स एज एन एडजस्टमेंट, एंट्री तो वही है, सैलरी टू आउटस्टैंडिंग सैलरी, ये एंट्री मैंने अभी तक नहीं किया. सेकेंड एंट्री आई हैव स्किप्ड, आई हैव रिटन दिस सैलरी टू आउटस्टैंडिंग सैलरी, बट दिस आई हैव नॉट डन. इसको मेरे को घुसाना है फाइनल अकाउंट में, डायरेक्ट एंट्री दे दी. आर यू एबल टू
रिकॉग्नाइज व्हाट आई हैव डन. अभी मैंने क्या किया, ये हो चुका है, ये नॉर्मल कोर्स में एंट्री पास हो गई. आउटस्टैंडिंग सैलरी की नॉर्मल कोर्स में होनी चाहिए थी लेकिन अभी तक नहीं की. दैट्स व्हाई इट इज एन एडजस्टमेंट अनरिकॉर्ड. इसको मेरे को डायरेक्टली फाइनल अकाउंट्स में एंट्री देनी है. ओके, कैसे दूंगा, क्या करूंगा, बोलिए. सैलरी क्या है, एक्सपेंस है तो कहां दिख रहा है, पीएल एंड डेबिट है ना. सैलरी इनडायरेक्ट एक्सपेंस है तो पीएल एंड डेबिट. ऑलरेडी कुछ सैलरी है तो दो बार लिखोगे, टू सैलरी प्लस कर दो यार, सिंपल. ऑलरेडी 10,000 सैलरी लिखा है ना तुमने, ये तो पीएनएल में ही जाएगा. तो वापस सैलरी लिखने के बदले क्या करो, उसमें प्लस कर दो. डेप्री मैंने अलग से क्यों लिखा, क्योंकि डेप्री पहले से था ही नहीं, इसलिए आई रूट डेप्रीशिएशन, टू डेप्रीशिएशन. बट सैलरी है, अगर कोई ऑलरेडी एग्जिस्टिंग एक्सपेंस है तो एड टू दैट, अगर कोई ऑलरेडी एग्जिस्टिंग इनकम है तो एड टू दैट. बैठा दिमाग. तो हाउ विल आई एंटर दिस पार्ट इन फाइनल अकाउंट, सैलरी इज माय एक्सपेंस, आई विल पुट इट अंडर पी एन एल डेबिट. वन, व्हाट इज आउटस्टैंडिंग सैलरी, दैट इज व्हाट इज द टू इफेक्ट, दैट दोज आर द टू इफेक्ट्स ऑफ योर आउटस्टैंडिंग सैलरी. यू कैन लुक एट द एडजस्टमेंट. आउटस्टैंडिंग सैलरी का दो इफेक्ट, मतलब आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस का दो इफेक्ट. व्हाट आर द टू इफेक्ट्स ऑफ आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस, लाइब्रेरी प्रिंटिंग एरर. और सर ट्रेडिंग में कैसे आएगा, उधर सेकेंड इफेक्ट लाइब्रेरी कर लो, एसेट्स दिया हुआ लाइब्रेरी, आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस शीट. There are few corrections I tell you. सर कैश का कुछ नहीं रहेगा, ये रिकॉर्ड हो चुका है, ये एडजस्टमेंट नहीं है, इसको भूल जाओ. आउटस्टैंडिंग सैलरी का सेकेंड आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस का सेकेंड इज लाइब्रेरी. देखो ये बाकी का रिकॉर्ड है, ठीक है, तो क्या करोगे, सैलरी में एड करोगे कि लेस करोगे, ठीक है, जितना पे किया उससे बढ़ जाएगा ना, ये पे करना बाकी, एक्सपेंस बिलोंग्स टू दिस ईयर, सो यू एड. एंड आउटस्टैंडिंग सैलरी, अभी सैलरी आउटस्टैंडिंग था इसके लिए मैंने सैलरी को ऐड किया. व्हाट इफ वेजेस आर आउटस्टैंडिंग, तो वेजेस क्या दिखता है, सिंपल, तो ट्रेडिंग में ऐड करेगा ना वेजेस को, वेजेस गो टू ट्रेडिंग, परचेस प्रोडक्शन वाला एक्सपेंस. देखा नहीं है भाई ने वीडियो भी, देखा. सो वेजेस अगर आउटस्टैंडिंग है सो ट्रेडिंग डेबिट में वेजेस एड होंगे, है ना, एंड आउटस्टैंडिंग वेजेस विल अपीयर अंडर लायबिलिटी. So any expense, whether trading का whether PNL का, if it is outstanding, outstanding का मतलब देना बाकी है, तो एक्सपेंस बढ़ेगा कि घटेगा, बढ़ेगा. जो पे किया हो तो है, जो देना बाकी है वो भी एक्सपेंस ही है, तो ऐड कर, है ना. एंड सेकेंड इफेक्ट, सेकेंड इफेक्ट लाइबिलिटी और एसेट्स, क्योंकि देना बाकी है. नेक्स्ट ईयर जब ये पे करोगे ना 2000, नेक्स्ट ईयर इसको देना बाकी है ना, चुकाना पड़ेगा. व्हाट एंट्री यू विल पास, आउटस्टैंडिंग वेजेस टू कैश. यू वॉन्ट पास वेजेस टू कैश नेक्स्ट ईयर, व्हाई, बिकॉज वेजेस हैव बीन ऑलरेडी डेबिट. तो नेक्स्ट ईयर जब इसको पे करेंगे तब एंट्री होगी आउटस्टैंडिंग वेजेस टू कैश. जब बैठा दिमाग पक्का बैठा, अच्छा बैठा. तो सर अगर ऊपर वाला एंट्री भी नहीं पास किया तो क्या आएगा, ऊपर वाला एंट्री भी नहीं किया हो सकता है, दैट इज आल्सो एडजस्टमेंट. सैलरी टू कैश 10,000 नहीं किया, क्या होगा, यू टेल. सैलरी क्या है, एक्सपेंस है तो पीएनएल डेबिट में जाएगा, और कैश क्या है, एसेट में बढ़ेगा कि कम होगा, कम हो, माइनस फ्रॉम कैश, समझा. बढ़ रहा है तो ऐड करो, बढ़ रहा है तो माइनस, सीधा माइनस कर. एनीथिंग, जितना जनरल एंट्रीज तुमने आज तक सीखा है, एनीथिंग कैन अपीयर एज एन एडजस्टमेंट. तुम मेरे को बोलो, मैं तुमको बोलेगा, परचेज गुड्स ऑन क्रेडिट फ्रॉम राम, 1 मिनट, परचेज गुड्स फ्रॉम क्रेडिट फ्रॉम राम 5,000, व्हाट इज द एंट्री, परचेज टू राम कितना है, इसको रिकॉर्ड करना भूल गए, इसको घुसा फाइनल अकाउंट में. परचेज क्या है, एक्सपेंस है, बढ़ेगा,
डेबिट हो रहा है एड टू परचेज, एड टू परचेज क्यों ऐड होएगा सर, डेबिट हो रहा है एक्सपेंस। बड़े राम कौन है? क्रेडिटर। बढ़ेगा घटेगा? बढ़ेगा। ऐसा तो क्या बढ़िया, क्रेडिटर क्या लिखता है लायबिलिटी में प्लस की माइनस एड। मैंने अजय को क्रेडिट पे गुड्स बेचा, सैलरी टू कैश बोला। हाँ सैलरी टू कैश, चलो सैलरी टू कैश। वही बता सैलरी टू कैश, व्हाट इज द एंट्री सैलरी टू कैश, ये अनरिकॉर्डेड रह गया, इसको घुसाओ फाइनल अकाउंट। वेयर विल पुट सैलरी, डेबिट एक्सपेंस, कैश क्या हो रहा है? घट रहा है, बढ़ रहा है क्यों? एसेट्स और डेबिट बैलेंस, क्रेडिट हुआ मतलब घटा, घटा मतलब प्लस की माइनस, माइनस कैश घट गया बिजनेस में से। बैठ रहे दिमाग में थोड़ा। कैश परचेजेस, व्हाट इज एंट्री फॉर कैश परचेजेस, परचेज टू कैश 5000, ये रिकॉर्ड करना भूल गए, डालो फाइनल अकाउंट्स में। परचेज में ऐड होगा, कैश में लेस होगा। बैठे दिमाग में, अनरिकॉर्डेड परचेज ऑफ मशीनरी, मशीनरी समझो खरीदा, कैश में खरीदा मशीन, मशीन टू कैश, ये एंट्री रह गया। क्या करोगे? मशीन में प्लस, कैश में माइनस। जो तुमने पूरे साल में खेला है वो चार ही चीजों से खेला है, एसेट लायबिलिटी इनकम और एक्सपेंस, और वो सभी चीजें यहाँ पे है कि नहीं? ऑल एक्सपेंस, ऑल इनकम, ऑल एसेट्स, ऑल लायबिलिटी। तो जिस चीज में तुम्हें प्लस माइनस करना है, सिर्फ बेसिक मॉडर्न रूल याद रखने का, एसेट बढ़ेगा तो प्लस, एड डेबिट होता है, एसेट घटेगा क्रेडिट तो माइनस, लायबिलिटी बढ़ी तो क्रेडिट होगी प्लस, लायबिलिटी घटी डेबिट होगी माइनस, एक्सपेंस बढ़ेगा तो डेबिट होगा तो प्लस, एक्सपेंस घटेगा तो क्रेडिट होगा माइनस, इनकम बढ़ेगी तो क्रेडिट होगी प्लस, इनकम घटेगी तो डेबिट होगी माइनस। इसी चीज को समझना, ये कंसेप्ट बैठ गया तो कुछ नहीं। क्या चल रही व्हाट? इनकम कैसे घट सकती है? इनकम एरर के वजह से घट सकती है, वो हम सीखेंगे अभी, रेक्टिफिकेशन एरर टाइप्स आएगा ना उसमें घट सकती है। गलती से तुमने इंटरेस्ट की इनकम कमीशन में दिखा, तो क्या करना पड़ेगा? कमीशन से हटाना पड़ेगा, इंटरेस्ट में ऐड करना पड़ेगा, वैसे घटेगा। आ देखो, व्हाट इज द एंट्री फॉर सेल्स रिटर्न, लास्ट बोल दो फिर आगे। व्हाट इज द एंट्री फॉर सेल्स रिटर्न, सेल्स रिटर्न टू पार्टी, डेटर जनरली बराबर है पार्टी, दैट इज डेटर। इसको रिकॉर्ड करना है फाइनल अकाउंट में, क्या करना है बोलो? सेल्स रिटर्न है, सेल्स रिटर्न बढ़ रहे हैं ना सर, तो माइनस होगा सेल्स से, सेल्स रिटर्न में ऐड होगा, ऐड होगा सेल्स रिटर्न में ऐड होगा, तो सेल्स से क्या करने का? ये जो एडिंग टू सेल्स रिटर्न आई कैन सबट्रैक्ट फ्रॉम सेल्स, एंड डेटर क्या होगा? बढ़ रहा है, घटेगा ना, पैसा लेने घट जाएगा क्योंकि कुछ रिटर्न या क्रेडिट हो रहा है यहाँ पे, ऐसे क्रेडिट हो रहा है मतलब घट रहा है, तो माइनस फ्रॉम डेटर्स। एसेट क्रेडिट हुआ मतलब घटा, एसेट डेबिट हुआ मतलब बढ़ा। सेल्स रिटर्न बढ़ रहा है तो सेल्स रिटर्न में ऐड होगा, बट सेल्स रिटर्न हम लोग क्या करते हैं? सेल्स में से माइनस करते हैं, तो इंस्टेड ऑफ एडिंग टू सेल्स, इंस्टेड ऑफ एडिंग टू सेल्स रिटर्न सब्ट्रैक्टिंग इट फ्रॉम इट इज नॉट एन एक्सपेंस, इट इज रिडक्शन ऑफ इनकम। तो इधर आए, सेल्स रिटर्न डेबिट बैलेंस रहता है ना अकाउंट, डेबिट इज ग्रेटर, तो इधर बाय ट्रेडिंग, बाय ट्रेडिंग का इधर, बट जनरली नो वन शोज यू ऑलवेज शो एज अ सप्लाई। चलो आगे बढ़ते हैं सेकेंड वन, ये आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस बैठा दिमाग में, ऑन द सेम लाइंस, नाउ लिसन केयरफुली, ऑन द सेम लाइन गाइस, लुक एट दिस आइटम, इनकम रिसीवेबल, इसी का कजिन ब्रदर बट इनकम वाला, कजिन ब्रदर, ये आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस मतलब देना बाकी है,
ये इनकम रिसीवेबल का दूसरा नाम है आउटस्टैंडिंग इनकम, इसका मतलब मिलना भाग, इसका मतलब मिलना भाग। तुम्हारा साल का रेंट का इनकम है 40,000, ईयरली एनुअल रेंट इनकम इज 40,000 एंड यू हैव रिसीव्ड 35, यू हैव रिसीव्ड 35, तो व्हाट एंट्री यू माइट हैव पास्ड फॉर दैट 35 विच यू हैव रिसीव्ड कैश टू रेंट, हाउ मच यू माइट हैव पास्ड 35 किया होगा ना अभी तक पास, 40 इनकम है, मिला है 35, ये रिकॉर्ड हो चुका है कैश टू रेंट, ये रिकॉर्ड हो गया, तो शुड आई पुट माय रेंट इनकम एज 35 प्रोसीड विद द फाइनल अकाउंट? नो, टेल मी, नो, व्हाट एम आई सपोज्ड टू, 5,000 भी दिखाना पड़ेगा बिकॉज इट इज करंट ईयर अर्नड इनकम, दो आई हैव नॉट रिसीव्ड इट बिकॉज यू आर फॉलोइंग अक्रूवल सिस्टम, आर यू एबल टू अंडरस्टैंड? 35 इज नॉट माय करंट ईयर इनकम, करंट ईयर इनकम इज 40, मैंने बताया अभी तक खाली 35, रिकॉर्ड हुआ है 30, बचा कितना 5, दैट इज इनकम रिसीवेबल, सो व्हाट जर्नल एंट्री आई शुड पास फॉर दैट इनकम रिसीवेबल, इनकम रिसीवेबल टू इनकम, सो इट शुड बी रेंट रिसीवेबल टू रेंट, अग्री? क्योंकि कैश तो मिला नहीं है लेकिन रेंट का टाइम आ गया तो इनकम एक्सपेंस डेबिट क्रेडिट जो भी होना चाहिए, इनकम क्रेडिट होनी चाहिए, एक्सपेंस डेबिट होना चाहिए, टाइम बेसिस पे कर रहे हो, सेम यहाँ पे वेजेस डेबिट हुआ ना, पैसा नहीं गया इसके लिए टू आउटस्टैंडिंग वेजेस, यहाँ पे रेंट क्रेडिट होना ही चाहिए, टाइम आ गया, इनकम क्रेडिट होनी चाहिए, पैसे आते तो कैश डेबिट, नहीं आया तो रेंट रिसीवेबल, कंफर्टेबल? अभी यही चीज मैं रिकॉर्ड करना भूल गया तो कहां जाएगी ये? एडजस्टमेंट में जाएगी, तो रेंट रिसीवेबल क्या है? एसेट और लायबिलिटी, और एक्सपेंस और इनकम, एसेट है पैसा मिलना बाकी है तो यहाँ पे जाएगा रेंट रिसीवेबल एसेट 5,000, अग्री? रेंट क्या हो रहा है? व्हाट इज हैपनिंग टू रेंट? घट रहा है, बढ़ रहा है। ये रेंट इनकम है कि एक्सपेंस? इनकम अगर क्रेडिट होता है तो बढ़ रहा है, तो प्लस होगा कि माइनस? प्लस होगा कि माइनस? प्लस 35 था, उसको प्लस 5 करोगे तो ही 40 मिलेगा ना, तो ही करंट ईयर की इनकम दिखेगी यहाँ पे, सिंपल एज दैट। इफ इट इज करंट ईयर इनकम यू ऐड, इफ द इनकम डजंट बिलोंग टू करंट ईयर देन यू सब्ट्रैक्ट, दैट इज इनकम रिसीव्ड इन एडवांस, वी डू दैट। सो इनकम बिलोंग्स टू दिस ईयर यू ऐड, रिसीवेबल यू ऐड, एंड सेकेंड इफेक्ट इज एसेट्स, सेकेंड इफेक्ट इज एसेट्स, कैसा बैठा दिमाग में बोलूंगा? आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस एंड इनकम रिसीवेबल, आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस का मतलब देना बाकी है, बट एक्सपेंस बिलोंग्स टू करंट ईयर, व्हाट आर द टू इफेक्ट्स ऑफ आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस? एड करना एक्सपेंस में कि लेस करना? आउटस्टैंडिंग सैलरी, आउटस्टैंडिंग वेजेस, आउटस्टैंडिंग रेंट, एड करना है कि लेस करना? एड करने का, क्योंकि यहां तक पेड रेंट दिख रहा है, अपने को पेड नहीं दिखना है, सॉरी पेड नहीं दिखाने का, अपने को क्या दिखाने का? इनकर्ड दिखाना, इनकर्ड कैसे दिखेगा जब आउटस्टैंडिंग एड करोगे तब? सैलरी 10 दिख रही है, 10 को 12 बनाना है तो क्या करोगे? एड वेजेस, साल का वेजेस है 20,000, तुमने पे किया 15,000, विल यू शो 15 और 20? 20, हाउ टू मेक 15 का 20? एड 5, इज दिस क्लियर? सो आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस विल बी ऑलवेज एडेड, इज दिस क्लियर? एंड व्हाट इज द सेकेंड इफेक्ट ऑफ आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस? लायबिलिटी और एसेट्स? लायबिलिटी, कंफर्टेबल, देना बाकी। व्हाट अबाउट इनकम रिसीवेबल? सेम फंडा, इनकम रिसीवेबल एड होगा कि लेस? एड, क्योंकि इनकम बिलोंग्स टू करंट ईयर, कमा ली है लेकिन पैसे अभी तक मिले नहीं है, यही एंट्री की अभी तक, कैश टू रेंट, ये रिकॉर्ड हो गया, ये करना बाकी है, रेंट रिसीवेबल टू रेंट, रेंट रिसीवेबल इज अन एसेट, पुट इट अंडर एसेट, आर यू गेटिंग दिस? हेलो, एंड रेंट क्या है अपना? इनकम, इनकम बढ़ रहा है कि घट रहा है? बढ़ रहा है, बढ़ रहा है, तो एड टू रेंट,
अभी जब नेक्स्ट ईयर ये 5,000 मिलेगा, पैसा आएगा नेक्स्ट ईयर, तब क्या एंट्री करोगे? ये 5,000 जो मिलना बाकी था इस साल रेंट का, वो नेक्स्ट ईयर आया पैसा कैश टू रेंट रिसीवेबल, तब जाके ये रेंट रिसीवेबल नलिफाई होगा 5,000 ये कैंसिल बचेगा कैश टू रेंट ही, बट दो पार्ट्स में किया, अगले साल में रेंट रिसीवेबल टू रेंट किया और नेक्स्ट ईयर में कैश टू रेंट रिसीवेबल। जैसे यहाँ पे देखो आउटस्टैंडिंग वेजेस मैं पे कर रहा हूँ नेक्स्ट ईयर, तो मैंने क्या एंट्री की? आउटस्टैंडिंग वेजेस टू कैश, ये आउटस्टैंडिंग कट हो बचा वेजेस टू कैश, बट आई डिड इट इन टू पार्ट्स। अगले पिछले साल में आई डिड वेजेस टू आउटस्टैंडिंग वेजेस, और नेक्स्ट डेट पे आई डिड आउटस्टैंडिंग वेजेस। सर ये जो है कैश टू रेंट इसका इधर तो एंट्री नहीं आएगा ना, ये साल में नहीं आया, नेक्स्ट ईयर। तो इधर कुछ माइनस प्लस नहीं करेगा नेक्स्ट ईयर में भी माइनस प्लस नहीं होगा, रिकॉर्ड हो जाएगा, शुरू में ही हो जाएगा, एंड में बचा हुआ एडजस्टमेंट खाली इतना है, इनकम रिसीवेबल और आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस, बोलो दोनों चीज में कोई डाउट? पक्का बिठा दो दिमाग में, टेल मी आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस, व्हाट आर द टू इफेक्ट्स ऑफ आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस? पक्का पूछो, ब्रेन से पूछो, व्हाई नॉट एसेट व्हाई लायबिलिटी, आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस आर लायबिलिटी, पैसा देना बाकी है। सेकेंड इफेक्ट एक्सपेंस में ऐड की लेस, क्यों लेस नहीं समझ रहे? लेस करोगे तो और घट जाएगा, ये पेएबल है मतलब बढ़ाएगा एक्सपेंस, जो पे किया है और देना बाकी है, तो ऐड करो, एक्सपेंस बिलोंग्स टू दिस ईयर, तो ऐड टू एक्सपेंस, एक्सपेंस बिलोंग्स टू दिस ईयर, तो दिस ईयर को बिलोंग करता है वो ऐड होता है। तो आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस, ऐड टू एक्सपेंस एंड लायबिलिटी। सेकेंड इनकम रिसीवेबल, व्हाट डू यू डू अबाउट इनकम रिसीवेबल? एसेट और लाइबिलिटी, एसेट और लाइबिलिटी मिलना बाकी है, तो इट इज एसेट। एंड सेकेंड एड टू इनकम और लेस फ्रॉम एड टू इनकम, बिकॉज अगेन इनकम बिलोंग्स टू दिस ईयर, रिसीव किया हुआ तो है, ये भी बिलोंग्स टू दिस ईयर, अक्रूवल सिस्टम एड करो दिखाओ। इज दिस क्लियर? इज दिस क्लियर? इज दिस क्लियर? नेक्स्ट टू एडजस्टमेंट, प्रीपेड एक्सपेंस एंड इनकम रिसीव्ड इन एडवांस। लेट अस टेक एन एग्जाम्पल, इंश्योरेंस, आई एम पेइंग जनरल इंश्योरेंस प्रीमियम एवरी ईयर, ओके, आई एम पेइंग एन इंश्योरेंस प्रीमियम ऑफ 6,000 rupees अ ईयर। हाउ मच आई एम पेइंग? 6,000 rupees का इंश्योरेंस प्रीमियम हर साल पे करता हूं। इस साल भी सपोज 6,000 पे किया, सपोज 6,000 पे किया, व्हाट इज माय एंट्री फॉर पेइंग इंश्योरेंस? इंश्योरेंस इंश्योरेंस टू कैश और बैंक, व्हाटएवर, ओके, 6,000।